किसी ने एक फकीर से पूछा, दुनिया में सब दुखी क्यों है? फकीर ने मुस्कुरा कर कहा, खुशियां तो सबकी झोली में है, बस एक की खुशी दूसरे का गम बन जाती है। आंख दुनिया की हर चीज देखती है, पर जब आंख के अंदर कुछ चला जाता है तो वो उसे देख नहीं पाती। बिल्कुल इसी तरह है, इंसान दूसरों की कमियां तो देखता है, पर उसे अपनी कमी नजर नहीं आती।